What's up guys and अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून या गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग। यू मस्ट बी वंडरिंग ये क्या चीज़ है। ये बेसिकली हम जा रहे हैं CVS फार्मेसी। इधर एक ये सिस्टम होता है कि इधर मोबाइल सर्विस है टी मोबाइल, बहुत सारे लोगों को पता होगा। तो टी मोबाइल का एक फ़ीचर है टी मोबाइल ट्यूसडेज। तो ये टी मोबाइल ट्यूसडेज अपने यूज़र्स को हर ट्यूसडे पे कुछ ना कुछ गिफ्ट के तौर पे देते हैं, जैसे 50% ऑफ ऑन स्टफ और फ्री मूवी टिकट्स और फ्री कुकीज़। तो अभी भी मुझे याद है कि सबवे के फ्री कुकीज़ हैं। तो ये बेसिकली एक कार्ड है हमने लिए ताकि इतना बर्डन हाथ में नहीं उठाना पड़े। सो या लेट्स गो। तेरी यार देख मर्सिडीज़, क्या आला मर्सिडीज़ है। ये भी तो आए हैं भाई, कमाल है। तो पहुंच गए हैं हम राल्स। तो आपको वो चीज़ें दिखाऊंगा जो मैं ख़रीद रहा हूँ। अभी भाई इतनी ज़बरदस्त चीज़ हुई जो मैं देख के बहुत सरप्राइज हो गया कि इधर से स्प्रिंकलर्स निकल रहे थे इनको पानी देने के लिए। इधर इनोवेटिव है कि भाई फ्रेश भी रहे, फ्रेश गीले नहीं ये नहीं, नॉट इंटरेस्टिंग। अभी जूस लेना है मैंने। अच्छा, इफ़ यू वंडरिंग ये क्या है, ये स्कूल से होके आया हूँ तो होप यू अंडरस्टैंड। ये ले लेना। I'll go with this. Yeah. Orange peach mango. My favorite section. कौन से लेने चाहिए यार? है। ये भाई मैंने लिए लेज़ बारबेक्यू और ये कोई दूसरा ब्रांड है, पता नहीं कौन सा है, लेकिन अच्छा लग रहा है मुझे। सावर क्रीम अनियन फिर वेवी, दोनों मेरी फेवरेट चीज़ें। इफ यू डोंट नो, सावर क्रीम एंड अनियन इज़ माय फेवरेट फ्लेवर। और चिप्स है, ये जब से छोटा था तब से ये चॉकलेट चिप्स खाते आ रहा हूँ पाकिस्तान में भी। अच्छा, ये बास्केट ऐसे खुलती है, तो दिस इज़ द बास्केट। और ये टर्न नहीं होती, मसला ये है, इसको ऐसे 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 करना पड़ता है, ऐसे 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 टेढ़ा करना पड़ता है, उठ जाता है ना, फिर ये टर्न हो सकती है। सो या अब कुछ और चीज़ें लेने चले। ये शैम्पू भी ले लेते हैं, मैंने सुना है ये कंपनी अच्छी होती है। क्या है कि मेरे बाल जो है ना भाई ऐसे इतने बिखरे हुए हो गए हैं और बिल्कुल भी ऐसे अजीब हो गए हैं। पहले इतने सॉफ्ट हो सकते थे। और अम्मी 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 अच्छा अम्मी ने देखा ही नहीं। वो फिर स्मूथ एंड सिल्की फॉर ड्राई और ब्रूटेड हेयर, ये भी मैंने ली है स्पैगेटी, क्योंकि मुझे बहुत पसंद होती हैं। बहुत सारी इधर चीज़ें भी पड़ी हैं, लाइक मेपल सिरप कनाडा का, मेन चीज़ कनाडा की। और ठीक है, करो क्या करूँ क्या करूँ अबे क्या करूँ अबे क्या कर रहा है यार, चल भाग। Get this आइसक्रीम में बूम चॉकलेटा, बूम चॉकलेटा, ये वाला चीज़ के कोर हो, मैंने ये नोटिस नहीं किया। अभी चीज़ के कोर होगा यार, क्या गॉट माय कुकीज़। एक मैंने कुकी लिया है चॉकलेट चिप और दूसरा लिया है चॉकलेट चिप विद M&M's। The next morning. अभी तो नाश्ता कर रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ कौन सा ड्रामा देखूँ या मूवी देखूँ। ये नेटफ्लिक्स है ना भाई। आप बताएं, मूवी देख लेते हैं।
Of course, I'm sure you must be aware of Piku. तो ये देख रहा हूँ, थोड़ी देर के लिए ही देखूंगा जब तक नाश्ता खाऊंगा, ऐसा सीन होता है. ठीक है, see you after I finish this. Moments later. हम जा रहे हैं भाई और अम्मी देखेंगे जैक रीचर टॉम क्रूज की, और मैं देखूंगा बू अ मडिया हॉलोवीन. So yeah, I'm pretty excited. So let's go. Halloween decorations. Let's go. Tracks. अभी With हम आ live गए in select सिनेमा में और cinemas फिल्म nationwide प्लान हो October गया. 27th with a जैक special रीचर ही हम देख रहे broadcast हैं on क्योंकि मुझे Halloween देखने का October दिल नहीं था, लेकिन फिर 31st. भी भाई Tickets को on देखने sale भी now दो. at fathomevents.com. आपको तो पता नहीं है देसी सिचुएशंस. तो हाँ, और अब थोड़ी देर में शुरू होने वाली है मूवी, तो आपको थोड़ी थोड़ी थोड़े गाना है, बैंड है, तो हर जगह बैंड ही होता है. फिर गए सिनेमा से निकल के आपसे बात करेंगे. Directed by Danny Boyle. आई नो ये दूसरे दिन का छोटा बड़ा पार्ट है, इसलिए मैंने दूसरे ब्लॉग में डाला है. एनीवेज, सी यू आफ्टर द मूवी. Please be quiet. आउट फ्रॉम वॉचिंग जैक रीचर, और अभी हम कोल्स जा रहे हैं. वहाँ पे कुछ ऐसी देखेंगे कि कुछ अच्छी चीज़ें मिल रही हैं जो मुझे चाहिए. जैसे मुझे एक अपर चाहिए, जैकेट चाहिए, और वहाँ पे iPhone 7 Plus चाहिए. नहीं, अच्छा ठीक है भाई, नवंबर में ले लेंगे ना, हम ले लेंगे नवंबर में, फिक्र ना करें. ठीक है, अनबॉक्सिंग की भी वीडियो बनाऊंगा. हाँ, कमेंट डाउन बिलो इफ़ यू वांट एन अनबॉक्सिंग वीडियो व्हेन आई गेट माय iPhone 7 Plus. So yeah, चले गोल्स. By sheer coincidence.